शहर के खानपुर थाना क्षेत्र के ग्राम ईशनपुर में कुएं में मरम्मत के दौरान हुआ हादसा। बुलंदशहर में पुराने कुएं में मिट्टी की डांग गिरने से 30 फुट गहरे कुएं में मिट्टी के नीचे दबा मजदूर। पुराने कुएं में मरम्मत के दौरान गिरी थी मिट्टी की डांग। मजदूर के अलावा एक और की भी मिट्टी में दबने की आशंका है। जेसीबी मशीन को मौके पर बुलाया गया। कुएं की कराई जा रही है खुदाई। मजदूर को बाहर निकालने के लिए किया जा रहा है रेस्क्यू। रिपोर्ट बाय यतीन खत्री, समाचार इंडिया न्यूज, बुलंदशहर।